तीन सबसे छोटे और अमेजिंग ये गैजेट यूनिक बताऊंगा गैजेट और लास्ट देखिए, वाले को देखने जबरदस्त। के बाद तो आपको आप भी यही अच्छा लगेगा, बोलोगे। पूरा वीडियो देखिए। लेकिन उससे पहले सारे बॉयज वीडियो को लाइक कर दो एंड गर्ल्स चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने फोन का बैटरी परसेंटेज भी कमेंट कर देना। देखते हैं किसका सबसे ज्यादा है। नंबर 3 एक दोस्तों, ये छोटी नंबर सी भाई। बुलेट जो आप देख रहे हो, ये एक खास तरह की बुलेट माचिस नहीं है, है और लेकिन इसके देखना साथ में एक माचिस ही है। तीली आती है जो जो कभी खत्म सिगरेट नहीं पीते हैं होती। उनके लिए नंबर 2 बेस्ट पर है ये चॉइस। वाला गैजेट। दोस्तों ये भी एक लाइटर ही है जिसको आपको अपने फोन के चार्जिंग पिन में लगा देना है और ये लाइटर जल उसके बाद जाएगा जिससे लाइटर आप कुछ भी हीटर जला टाइप का सकते काम हो। करता नंबर है 1 ये। देखो, अगर आपके भी घर में छोटे बच्चे दिन भर फोन को चलाते रहते हैं तो आप उनको इस गेमिंग वाले है गेम को उनके लिए, लाकर दे सकते हो। इसमें चुंबक वाला काफी सारे गेम। कलर आते हैं जिसको एक सीधी लाइन में मिलाना होता है जिससे छोटे बच्चे दिन भर फोन में नहीं लगे रहेंगे। बॉयज वीडियो को लाइक कर ये दो सभी एंड गर्ल्स प्रोडक्ट चैनल को ऑनलाइन पे सब्सक्राइब कर अवेलेबल है, देना और अपने आप फोन देख का सकते हो बैटरी जाके परसेंटेज भी फ्लिपकार्ट कमेंट कर अमेजोन देना। पे। देखते हैं किसका लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें।